दोस्तों आपने स्विमिंग पूल तो देखा ही होगा, लेकिन आपको ऐसा स्विमिंग पूल दिखाना है जिसको देखकर आप भी बिल्कुल हैरान हो जाएंगे, जो कि एक चलता फिरता स्विमिंग पूल। अगर आपको ये शॉर्ट अच्छी लग रही है तो फटाफट से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक्सपेरिमेंट की हमारे क्रेजी फर्स्ट जर्नी यानी कि हमारे अमीर भाई ने सारा कर एडिटिंग को जाता है। सबसे पहले उन्होंने एक ट्रैक लिया। अरे भाई बताऊंगा उससे पहले इस शॉर्ट को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। चलो फिर देखते हैं। रुक जा, चले काम करते हैं, एक साथ कूदते हैं। ठीक है, 3, 2, 1 भाई मस्त है। अबे यार कितना